नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं रीड न्यूज। आइए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। चीन में बढ़ती बीमारी से एमपी में अलर्ट, स्वास्थ्य विभाग ने जारी किए दिशा निर्देश। स्वास्थ्य विभाग ने चीन में बच्चों में फैल रही बीमारी निमोनिया और इन्फ्लुएंजा फ्लू को लेकर अलर्ट जारी किया है। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग ने सभी जिला कलेक्टरों और मुख्य चिकित्सा अधिकारियों सिविल सर्जनों को चीन में छोटे बच्चों में हो रही श्वसन संबंधी बीमारी को लेकर सतर्क किया है। विभाग ने बच्चों में निमोनिया और इन्फ्लुएंजा फ्लू बीमारी के लक्षण पर नजर रखने को कहा है। केंद्र सरकार के बाद राज्य सरकार ने भी सभी जिलों को निगरानी बढ़ाने को कहा है। हालांकि प्रदेश में ऐसा कोई मामला सामने नहीं आया है, लेकिन सावधानी और सुरक्षा के मद्देनजर अस्पतालों में तैयारी की समीक्षा और मरीजों की निगरानी के दिशा निर्देश जारी किए गए हैं।